Qatar? Is it Qatar? Yeah. मैं देखता हूँ। I always confuse it with the 767. It's a 777 Air Canada ही है। उसके बाइनर सनग्लासेस नजर आ रहे हैं उसके। से लाइट पड़ती है ये अमेरिकन नहीं, ये तो नैरो बॉडी है, वाइट बॉडी है वाइट बॉडी है। हाँ वो लाइट ऐसी पड़ रही है, अब नजर आई है। 776 नहीं 777 कनाडा क्या है? अमेरिकन है। हाँ अमेरिकन है, अमेरिकन 777।
flexible. मेरी भी आ जाएगी इंस्टाग्राम की रील तो बनी जाए